या नाउ यू पीपल कैन पुट योर अटेंडेंस इन द चैट बॉक्स। एंड एवरी वन प्लीज लेट मी नो दैट आई एम ऑडिबल टू एवरी वन ऑफ यू। After you put your attendance in the chat box, then everyone should reply yes if I'm audible to you. Vedant, Ayush, Vishal, and Kadambari. Vinit. Vinit, now you are in 9th standard. Right? Okay. So now I'm presenting my screen. So today is our science and technology subjects first lecture. Okay. So first of all, we will see the index of this syllabus or the subject, so that we will understand what we are going to learn in this new standard, 9th standard, right? So let me just scroll through to contents or index. So see, there are total 18 chapters in your syllabus, science and technology syllabus, right? So for 9th standard, there is only one book. Okay, so this is science and technology. But when you will go to the 10th class, you will be having two books, that is science 1 and science 2. But for 9th class, it is only one book and you have 18 chapters in your syllabus. So out of those 18 chapters, first 9 chapters will be for your semester 1, right? Till the environment management chapter, this chapter. Okay, so our first chapter is laws of motion. So today, in our first class, we will continue with this chapter, that is laws of motion. Bhakti, I guess you have joined late, so please put your attendance in the chat box. Now let's go to the first chapter. The name of the chapter is laws of motion. So first of all, what is law and what is motion? Law is any kind of a rule, right? It is kind of a rule. And motion, you all know motion. Motion means what? Motion means some kind of a movement. Right, movement is nothing but the motion. So laws of motion. So what are the rules or what are the laws of moving things or the things that those are in motion? So that we are going to learn in this chapter. Okay. So to understand motion of the object, here are few examples given. So you can easily tell which of them is having or which of them is a example of motion. Like, see, in which of the following examples can you sense motion? How will you explain presence and absence of the motion? So obviously the first example, that is the flight of a bird, is example of motion because the bird is in motion, right? Yeah. So if we talk about a stationary train, the train which is standing on the station itself, it is not moving. So again, that train will not be in motion. When we think about it with respect to Earth, okay, when we take the relative motion of train with respect to Earth, the train is not moving, right? Now, leaves flying through air, obviously it is an example of motion. A stone lying on a hill, that is not the motion, example of motion, okay? So these are few simple examples of what is motion and what is not the motion. We see the motion of several objects every day. Sometimes we cannot see the motion of the objects directly, as in the case of breeze. Can you list other examples of motion besides those given here? So some examples are such. Yeah, Vishal, yeah, main hindi mein bhi baat karunga, theek hai, main explain karne ke liye hindi mein bhi baat karunga, don't worry. So मोशन यानी मूवमेंट. ओके, आई होप कि आपको मोशन को हिंदी में बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट? सो मोशन तो आप समझते ही हो. तो कौन सी चीजें मूविंग है इसमें से, ये हमने देखा, राइट?
कुछ चीजें ऐसी भी है जो कि दे आर इन मोशन बट वी कैन नॉट सी दैट। द बेस्ट एग्जाम्पल इज ब्रीज, राइट? ब्रीज मीन्स जो हवा है हमारे आजू बाजू में, तो वो मूविंग है बट वी कैन नॉट सी दैट। अगेन, कैन यू सी द मूवमेंट ऑफ अर्थ? अभी अर्थ भी तो मोशन में ही है ना, अर्थ कंटिन्यूअसली सूरज के चक्कर काटती है। सो कैन यू सी द मोशन ऑफ अर्थ? नो, वी कैन नॉट सी एक्चुअली मोशन ऑफ अर्थ, बट वी कैन सेंस दैट। हाउ वी कैन सेंस दैट? वी कैन सेंस द मोशन ऑफ ब्रीज एज वेल। लाइकवाइज वी कैन सेंस द मोशन ऑफ अर्थ एज वेल। हाउ? मतलब हम देखिए, हमें हम हवा को देख नहीं सकते, लेकिन महसूस कर सकते हैं कि हवा मूविंग है। तो आप मुझे बताएंगे कि हम कैसे महसूस कर सकते हैं कि अर्थ मूविंग है, लेकिन हम देख तो नहीं सकते, क्योंकि हमें ये देखने के लिए अर्थ से बाहर जाना पड़ेगा। एंड अनफॉर्चुनेटली वी कैन नॉट गो आउट ऑफ अर्थ राइट नाउ, इजंट इट? तो आप बताइए कि हम कैसे सेंस करेंगे कि अर्थ मोशन में, हम कैसे डिसाइड करते हैं? व्हाट मेक्स अस फील दैट अर्थ इज इन मोशन? कैन एनीवन गिव एनी एग्जांपल? बिकॉज ऑफ द डे एंड नाइट। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही विनित। डे और नाइट क्यों होते हैं? बिकॉज ऑफ अर्थ ऑफ मोशन ना, अर्थ मूविंग है, इसके लिए तो दिन और रात होते हैं। बिकॉज ऑफ रोटेशन ऑफ अर्थ द डे एंड नाइट ऑकर्स। एग्जैक्टली, दैट इज द बेस्ट एग्जाम्पल वी कैन गिव दैट अर्थ इज इन मोशन, राइट? नाउ लेट्स गो फर्दर एंड थिंक अबाउट इट। यू आर ट्रेवलिंग इन अ बस, इज द पर्सन सिटिंग नेक्स्ट टू यू इज इन मोशन? नाउ टेल मी, यू माइट हैव ट्रैवल, मतलब आप सब लोगों ने ट्रैवल तो किसने नहीं किया, सबने किया, लेकिन अभी फिलहाल कोरोना की वजह से बंद रहेगा। लेकिन मान लीजिए कि आप एक बस में बैठे हो और आपके साइड में जो पैसेंजर बैठे हैं, इज दैट पैसेंजर इन मोशन? वो पैसेंजर जो है वो मोशन में है या फिर नहीं? आई नीड आंसर फ्रॉम एवरीवन। इज दैट पैसेंजर इज इन मोशन, है या नहीं है? इट इज इन मोशन। इट इज इन मोशन विथ रिस्पेक्ट टू वॉट? विथ रिस्पेक्ट टू अर्थ, बट विथ रिस्पेक्ट टू अस, लाइक सी, वी आर इन अ बस, ही इज ऑल्सो इन अ सेम बस, एंड यू बोथ आर स्टेशनरी, बट विथ मतलब आपके पॉइंट ऑफ व्यू से वो मोशन में नहीं है, लेकिन इफ वी सी फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अर्थ, मतलब अर्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें, सो दैट पैसेंजर एज वेल एज यू बोथ आर इन मोशन, राइट? सो देर इज अ लिटल लिटल डिफरेंस वी कैन से। नाउ व्हाट डू यू लाइक टू टेक इन टू कंसिडरेशन टू डिसाइड इफ एन ऑब्जेक्ट इज इन मोशन और नॉट, और इज मूविंग और नॉट? तो हमें क्या कंसिडरेशन करना पड़ता है कि जिससे हम डिसाइड कर सके कि एग्जैक्टली वो जो ऑब्जेक्ट है वो मोशन में है भी या फिर नहीं है? यू हैव लर्न दैट मोशन इज ए रिलेटिव कंसेप्ट, राइट? वी रिलेट वन ऑब्जेक्ट विथ अदर एंड देन वी डिसाइड वेदर द ऑब्जेक्ट इज मूविंग और नॉट। इफ द पोजिशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज चेंजिंग विथ रिस्पेक्ट टू इट्स सराउंडिंग, देन इट इज सेड टू बी इन मोशन, अदरवाइज इट इज सेड टू बी एट रेस्ट। नाउ लेट मी जस्ट टेक एग्जाम्पल ऑफ द स्टेशनरी ट्रेन विच इज स्टैंडिंग ऑन द स्टेशन। मतलब एक ट्रेन है जो कि स्टेशन पे खड़ी है। तो अभी आप मुझे बताइए कि अर्थ के रिस्पेक्ट में वो जो ट्रेन है, इज इट इन मोशन और नॉट? अर्थ के रिस्पेक्ट में मैं बोल रहा हूं। नो, इट इज नॉट इन मोशन व्हेन वी टेक द रिलेटिव कॉन्सेप्ट ऑफ अर्थ, राइट? नाउ मैं अगर अर्थ की जगह पे मैं अगर सूरज कंसिडर करूं, लाइक सूरज के रिस्पेक्ट में वो जो ट्रेन है वो मूविंग है या फिर नहीं है? यस, इट इज इन मोशन बिकॉज इट इज ऑन द अर्थ, एंड अर्थ इज मूविंग विथ रिस्पेक्ट टू सन, सो ऑब्वियसली द ट्रेन विल बी मूविंग एज वेल, इजंट इट? सो या, द मोशन इज रिलेटिव कॉन्सेप्ट। व्हाट वी कैन कंक्लूड, द मोशन इज रिलेटिव कॉन्सेप्ट। नाउ डिस्प्लेसमेंट एंड डिस्टेंस, सो ऑन द राइट साइड देर इज वन फिगर गिवन, सी। फर्स्ट ऑफ ऑल ऑब्जर्व द फर्स्ट फिगर, मेजर द डिस्टेंस बिटवीन पॉइंट ए एंड बी इन डिफरेंट वेज एज शोन इन फिगर 1.1a। ओके, सो नाउ इफ यू टॉक अबाउट दिस
and B. Okay, so first of all, if we measure the distance in this way, okay, and then we will measure the distance this way. So we have measured the distance both way. Now what we will do, we will measure the distance directly, right? So please tell me which distance will be shortest. The distance from dotted line or the long route? सबसे कम अंतर, मतलब हमें हम मतलब अगर हम ट्रैवल कर रहे हैं ए से बी को डॉटेड लाइन, या इट विल बी दिस डिस्टेंस विल बी द शॉर्टेस्ट, राइट, ए टू बी डायरेक्टली. सो शीतल वेंट टू हर फ्रेंड संगीताज हाउस ऑन हर वे टू स्कूल सी. दिस इज संगीता संगीत शीतल्स एंड प्रशांत हाउस. ओके, शीतल एंड प्रशांत हाउस. नाउ शीतल वॉन्ट्स टू गो टू स्कूल. शी फर्स्ट ऑफ ऑल गोज टू संगीताज हाउस. दिस इज संगीताज हाउस. एंड देन संगीता एंड शीतल, बोथ ऑफ देम गोज टू स्कूल वाया दिस राउट. ओके, सो दिस इज फर्स्ट थिंग. नाउ प्रशांत वेंट स्ट्रेट फ्रॉम होम टू स्कूल. बोथ आर वॉकिंग विद द सेम स्पीड. हु विल टेक लेस टाइम टू रीच द स्कूल एंड वाई? नाउ सी, शीतल ने इस रास्ते से जाने के लिए डिसाइड किया एंड प्रशांत डिसाइडेड टू गो दिस वे. नाउ दे बोथ आर वॉकिंग विद द सेम स्पीड. नाउ यू प्लीज टेल मी हु विल रीच द स्कूल अर्ली. हु विल रीच द स्कूल फर्स्ट? प्रशांत विल रीच और शीतल विल रीच? ऑब्वियसली प्रशांत विल रीच. व्हाई प्रशांत विल रीच? बिकॉज द डिस्टेंस, द डायरेक्ट डिस्टेंस बिटवीन प्रशांत एंड शीतल्स हाउस एंड स्कूल इज लेस देन दिस राउट, राइट? इफ यू सी द डिस्टेंस इज 1300 मीटर इफ यू गो डायरेक्टली फ्रॉम प्रशांत हाउस टू स्कूल. बट इफ यू टेक सेकेंड पाथ, दैट इज थ्रू संगीताज हाउस, देन डिस्टेंस इज 500 प्लस 1200, दैट इज 1700 मीटर्स, 1700 मीटर्स, विच इज मोर देन 1300 मीटर्स, राइट? सो दैट्स वाई इट विल रिक्वायर मोर टाइम टू गो वाया दिस पाथ, राइट? नाउ वॉट वी आर गोइंग टू कंक्लूड फ्रॉम दिस, इन द अबव एग्जाम्पल इज देर इज अ डिफरेंस बिटवीन द एक्चुअल डिस्टेंस एंड द डिस्टेंस ट्रेवल? वॉट इज इट? नाउ प्लीज टेल मी, शीतल एंड प्रशांत, बोथ ऑफ देम हैव ट्रेवल्ड द इक्वल डिस्टेंस और नॉट? उन दोनों ने भी इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल किया है या फिर नहीं किया है? देखिए, दोनों भी घर से निकले थे, दोनों ही स्कूल को जा रहे थे, राइट? सो डिस्टेंस तो सेम ही होना चाहिए, है कि नहीं? मतलब घर से जो स्कूल का डिस्टेंस रहेगा वो तो सेम ही रहेगा ना. तो दोनों ने भी सेम डिस्टेंस ट्रेवल किया है या फिर नहीं? नहीं, बिकॉज संगीता शीतल हैज टेकन डिफरेंट पाथ. नाउ डिस्टेंस इज द लेंथ ऑफ द एक्चुअल पाथ ट्रेवल्ड बाय एन ऑब्जेक्ट इन मोशन वाइल गोइंग फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर, वेयर एज डिस्प्लेसमेंट इज द मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन द स्टार्टिंग एंड फिनिशिंग पॉइंट्स. नाउ हेयर टू कॉन्सेप्ट्स आर इंपॉर्टेंट. फर्स्ट वन इज द डिस्टेंस. सी द कॉन्सेप्ट ऑफ डिस्टेंस, राइट? आफ्टर दैट डिस्प्लेसमेंट. So what are these two concepts? Distance is what? Distance is actual path traveled by an object, and displacement is minimum distance between starting and finishing points. Now let's come back to this example. This is the starting point, this is the finishing point, right? So Chital went to Sangeeta's house, that is 500 meter, and then she went to school, that is 1200 meter. That means total distance is 1700 meter, right? But Prashant went straight from house to the school, so it was 1300 meter, right? So what was the displacement here? Displacement is 1300 meters, but the distance traveled by Sheetal is 1700 meters.
ओके, स्टार्टिंग पॉइंट इज सेम, एंड पॉइंट इज सेम, बट डिस्टेंस इज 1700 मीटर एंड डिस्प्लेसमेंट इज 1300 मीटर. ओके, सो दिस इज अ स्लाइट डिफरेंस इन डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट. नाउ वी हैव वन मोर एग्जाम्पल हियर. सी, एवरी मॉर्निंग स्वराली वॉक्स अराउंड द एज ऑफ अ सर्कुलर फील्ड हैविंग अ रेडियस ऑफ 100 मीटर एज शोन इन फिगर 1.2 ए. इफ शी स्टार्ट फ्रॉम पॉइंट ए एंड टेक्स वन राउंड, हाउ मच डिस्टेंस हैज शी वॉक्ड एंड वॉट इज हर डिस्प्लेसमेंट. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू आस्क यू वॉट इज हर डिस्प्लेसमेंट. मतलब देखिए, स्वराली ने क्या किया, यहां से शुरू किया, शी वॉक्स एवरी डे एंड शी वॉक लाइक दिस. ओके, सो आप मुझे बताइए वॉट इज स्वरालीज डिस्प्लेसमेंट हियर. कादंबरी सेज जीरो. वॉट अबाउट अदर्स, वॉट इज डिस्प्लेसमेंट ऑफ स्वराली? एवरीवन शुड टेल. जीरो, विशाल ठीक है. ए, ओके, विनीत इज सेइंग ए. ए कैन नॉट बी द डिस्प्लेसमेंट. ए इज द एड्रेस ऑफ दैट लोकेशन. ओके, ए इज द पॉइंट, दैट इज नॉट द डिस्प्लेसमेंट. सो डिस्प्लेसमेंट इज जीरो. सो वी अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन ऑफ डिस्प्लेसमेंट, इट इज अ मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन स्टार्टिंग एंड एंड पॉइंट, फिनिशिंग पॉइंट, राइट? सो स्वराली इज स्टार्टिंग फ्रॉम पॉइंट ए एंड शी इज फिनिशिंग एट पॉइंट ए ओनली. सो द स्टार्टिंग पॉइंट एंड फिनिशिंग पॉइंट इज सेम, right? So that's why displacement is zero. Now if I talk about distance, so what will be distance? Who can tell? No need to solve, you can just put the formula itself. 100, okay, Vinith is saying 100 is the distance she traveled. I don't think 100 is the distance she traveled. What are other answers? Don't need to calculate. If you are calculating, don't calculate. Just put the formula if you have any, or if you have whatever answer. Answer is very simple. 360. Okay. Okay. Kadambari, the question is, what is distance traveled by Swarali when she walks around this edge of circle? Distance traveled by Swarali when she walks around the circle, 36 kilometers. Okay, so let me just tell you, see, sorry. Just a second, students. Yeah, we are back here. So see, 100 meter is what? 100 meter is radius of this circle, right? 100 meter is radius of this circle. So if we want to calculate the distance traveled by Swarali, we have to find out circumference of this circle. So formula for circumference is 2 pi r, is it? Yeah. Now 2 pi, that is 2 into r, how much? 200. 200 multiplied by 3.14, which is equals to 628 meters, right? Kadambari has got the correct answer. Sabko samajh mein aaya? Vishal, did you understand? 628 meters is the distance traveled by Swarali. Now let's take the second example. Let me just wipe this out. If a car starting from point P goes to point Q and then returns to point P, how much distance has it traveled and what is its displacement? So first question is again, what is displacement? Displacement is obviously what?
जीरो जीरो, वेरी गुड, सब लोग जीरो आंसर दे रहे हो। चलो नाउ व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय दैट कार, टेल मी। नो, 628 शुड नॉट बी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। 628 इज द आंसर ऑफ प्रीवियस क्वेश्चन। 720, हाउ 720, आई डोंट नो। या सी, 360 मीटर्स फ्रॉम दिस पॉइंट पी पॉइंट टू क्यू, एंड अगेन द कार इज रिटर्निंग टू द पॉइंट पी, सो अप 360 मीटर्स एंड डाउन 360 मीटर्स, राइट। सो दिस इज दिस वे इट इज 720 मीटर्स इज द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय दैट कार। वेरी गुड, चलो एवरी वन इज आर गिविंग आंसर्स, आई एम वेरी हैप्पी फॉर यू, बट स्टिल फ्यू स्टूडेंट्स आर नॉट गिविंग आंसर। हु आर दे? आई गेस वेदांत, भक्ति एंड आयुष, दीज थ्री स्टूडेंट्स आर नॉट गिविंग आंसर। आई डोंट नो वाई। आप लोगों को समझ रहा है ना जो हम पढ़ रहे हैं? सब लोग बताइए, आयुष, भक्ति, वेदांत। या गुड, सो कीप रिस्पॉन्डिंग इन द चैट बॉक्स। ओके, आयुष इज गिविंग आंसर, फाइन। या लेट्स मूव फर्दर। इवन इफ द डिस्प्लेसमेंट ऑफ एन ऑब्जेक्ट इज जीरो, द एक्चुअल डिस्टेंस ट्रेवल्स बाय इट मे नॉट बी जीरो। सो इन दो एग्जाम्पल की मदद से हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है, इट मे बी पॉसिबल दैट डिस्प्लेसमेंट इज जीरो, बट इट इज नॉट नेसेसरी दैट द डिस्टेंस विल बी ऑल्सो जीरो। बराबर ना? इन दोनों ही केस में डिस्प्लेसमेंट जीरो था, लेकिन डिस्टेंस की कुछ ना कुछ वैल्यू थी, राइट। सो दिस थिंग वी कैन टेक इन टू द कंसिडरेशन। नाउ द नेक्स्ट कंसेप्ट इज स्पीड एंड वेलोसिटी। सो आई वुड जस्ट लाइक टू आस्क यू ऑल वेदर यू हैव हर्ड द वर्ड वेलोसिटी बिफोर कमिंग इन टू द क्लास 9th। वेलोसिटी के बारे में आप लोगों ने सुना है क्या? ओके, वेलोसिटी के बारे में सुना है, गुड। चलो ठीक है, सबने सुना है, वेरी गुड, भक्ति ने भी आंसर दे दिया, वेरी गुड। सो वेलोसिटी के बारे में आपने सुना है, सो वॉट वेलोसिटी मीन्स टू यू, मतलब वेलोसिटी का मतलब क्या है, आपको क्या लगता है, मतलब आपने क्या सीखा है? इफ यू कैन पुट इन द चैट बॉक्स, और यू कैन और इफ यू वांट टू टर्न ऑन योर माइक, यू कैन टर्न ऑन योर माइक आल्सो। व्हाट इज मींस बाय वेलोसिटी, जस्ट पुट योर नेम इन द चैट बॉक्स बिफोर टर्निंग ऑन योर माइक, सो दैट आई अंडरस्टैंड हु इज टॉकिंग। इफ यू आर नॉट कंफर्टेबल टू टर्न ऑन द माइक, यू कैन पुट इन द चैट बॉक्स ऑल्सो। व्हाट इज मींस बाय वेलोसिटी, कैन एनी वन एक्सप्लेन? इफ इट इज टेकिंग टू लॉन्ग डिस्प्लेसमेंट विच ट्रेवल्ड इन अ यूनिट। ओके ओके, आई गेस कादम्बरी हैज ऑलरेडी स्टडीड दिस चैप्टर बिफोर कमिंग इन टू दिस क्लास, दैट इज वेरी गुड, नो प्रॉब्लम। ओके सो या, तो आप जो आपका पिछले स्टैंडर्ड्स का नॉलेज है उसके बेसिस पे बता रहे हो, राइट, नो प्रॉब्लम, ठीक है। सो वी विल डिस्कस अबाउट स्पीड एंड वेलोसिटी इन दिस टॉपिक। नाउ यू मस्ट बी अवेयर ऑफ स्केलर क्वांटिटीज एंड वेक्टर क्वांटिटीज। आप सब लोगों ने सुना है, कि स्केलर क्वांटिटीज क्या होती है और वेक्टर क्वांटिटीज क्या होती है, राइट। ओके, सो डिस्प्लेसमेंट विच हैज वन प्लेस टू अनदर प्लेस। ओके ठीक है, सो आप मुझे बताइए विशाल, आपका आंसर थोड़ा सा मतलब मॉडिफाई होना चाहिए था कि डिस्प्लेसमेंट विच हैज वन प्लेस टू अनदर प्लेस, इट डजेंट फिट्स, राइट, नो नो इश्यूज। तो चलिए सबसे पहले मुझे बताइए वेक्टर्स के डेफिनेशन, व्हाट इज वेक्टर्स और व्हाट इज अ वेक्टर, व्हाट इज अ वेक्टर क्वांटिटी। व्हाट इज अ वेक्टर क्वांटिटी, दिस क्वेश्चन इज फॉर एवरीवन, सो आई एक्सपेक्ट एवरी वन टू गिव द आंसर। सी, यू कैन स्टार्ट इंटरेक्टिंग विथ मी ऑल्सो, तुम लोग तुम्हारा माइक ऑन कर सकते हो, ठीक है, इसमें कोई इश्यू नहीं है, जस्ट पुट योर नेम इन द चैट बॉक्स एंड देन टर्न ऑन योर माइक। तो वॉट विल हैपन, ये जो हमारा लेक्चर है ना वो थोड़ा सा इंगेजिंग हो जाएगा, टू वे हो जाएगा, आप भी बात कर रहे हो मैं भी बात कर रहा हूँ, इजंट इट, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी लगेगा आपको भी मुझे भी। ओके,
विच यूनिट कैन टॉक विदाउट डायरेक्शन इज कॉल्ड वेक्टर? कादंबरी, स्लाइटली डिफरेंट डेफिनेशन कुड हैव बीन बेटर. सी, व्हाट इज वेक्टर क्वांटिटी, व्हाट इज स्केलर क्वांटिटी? ओनली टू थिंग्स आर देयर, डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड. ओके, इफ दैट क्वांटिटी इज हैविंग डायरेक्शन एज वेल एज मैग्नीट्यूड, देन दैट क्वांटिटी इज कॉल्ड वेक्टर क्वांटिटी. एंड इफ द क्वांटिटी इज नॉट हैविंग डायरेक्शन, ओनली हैविंग मैग्नीट्यूड, देन उसे हम स्केलर क्वांटिटी कहेंगे. मैं एक बार हिंदी में दोहराता हूं, जिस क्वांटिटी को मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों है, तो ऐसी क्वांटिटी को हम वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं. एंड जिस क्वांटिटी को डायरेक्शन नहीं है लेकिन मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड मीन्स व्हाट? मैग्नीट्यूड मीन्स सम वैल्यू. ओके, सम वैल्यू, दैट इज कॉल्ड एज मैग्नीट्यूड. सो मैग्नीट्यूड है सिर्फ लेकिन डायरेक्शन नहीं है, तो उस क्वांटिटी को हम क्या कहेंगे? स्केलर क्वांटिटी कहेंगे. नाउ हियर आर फ्यू एग्जांपल्स गिवन. व्हिच ऑफ द क्वांटिटीज, डिस्टेंस, स्पीड, वेलोसिटी, टाइम एंड डिस्प्लेसमेंट आर स्केलर एंड विच आर वेक्टर्स? तो सबसे पहले मुझे बताइए, डिस्टेंस इज स्केलर और वेक्टर? डिस्टेंस इज स्केलर और वेक्टर, एस और वी? जस्ट टाइप शॉर्ट फॉर्म, एस और वी. डिस्टेंस इज वेक्टर, कादंबरी सेज. ओके, व्हाट अबाउट अदर्स? डिस्टेंस इज वेक्टर, रियली? आर यू श्योर एवरीवन? आई डोंट थिंक सो. आई डोंट थिंक डिस्टेंस इज वेक्टर क्वांटिटी. मैं अगर आपको बता दूं कि आपको क्या करना है ना, आपको 100 मीटर चलना है, यू जस्ट हैव टू वॉक 100 मीटर्स. आप कैसे भी चल सकते हो. आई एम नॉट टेलिंग यू टू ट्रैवल इन सम डायरेक्शन. मैं आपको डायरेक्शन नहीं बता रहा हूं, क्या आप चल पाएंगे या फिर नहीं, बताइए मुझे. अगर मैं आपको बोलूं कि 100 मीटर्स आप चलिए, यस यू विल बी एबल टू वॉक, यू विल बी एबल टू ट्रेवल द डिस्टेंस. इट डज नॉट रिक्वायर डायरेक्शन, डिस्टेंस को डायरेक्शन की जरूरत नहीं होती. सो डिस्टेंस इज वॉट? डिस्टेंस इज स्केलर क्वांटिटी, रिमेंबर दैट. या थिंक ना, इमेजिन, यू यू इमेजिन, व्हेन आई टॉक अबाउट सर्टन क्वांटिटी, यू इमेजिन. नो, स्पीड, स्पीड इज वॉट? स्केलर और वेक्टर? स्पीड इज, इट इज अ स्केलर क्वांटिटी, इट इज अ स्केलर क्वांटिटी विनिथ. इसके लिए भी डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है. नाउ वेलोसिटी, वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी. एंड हाउ इज इट वेक्टर क्वांटिटी, वी विल सी दैट. ये जो हमारा टॉपिक है ना, इसमें यही हमें देखना है कि व्हाई वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी, हाउ डज द डायरेक्शन मैटर्स व्हेन इट कम्स टू वेलोसिटी. टाइम, टेल मी, टाइम, टाइम इज स्केलर और वेक्टर? टाइम इज स्केलर. ओके, टाइम वेक्टर भी तो हो सकता है ना. मतलब मैं जस्ट आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूं कि टाइम कैन नॉट बी वेक्टर, उसका भी तो डायरेक्शन होता है ना. लाइक टाइम आगे जा रहा है या फिर टाइम पीछे जा रहा है, रिवर्स. मतलब जब हम आपने टाइम ट्रेवल का मूवीज वगैरह देखा होगा ना, तो उसमें वो ट्रेवल मतलब पीछे ट्रेवल करते हैं टाइम में, तो टाइम को भी डायरेक्शन है ना. टाइम आगे भी चलता है, पीछे भी चलता है. मतलब डोंट यू थिंक सो? और आर यू श्योर इट इज स्केलर? हम हमारे घड़ी को भी तो आगे पीछे ले सकते हैं. लाइक हम थोड़ा सा 5 मिनट से घड़ी आगे कर सकते, पीछे कर सकते. सो इट इज स्केलर. ओके, यू आर श्योर, दैट्स फाइन. सो टाइम इज अ स्केलर क्वांटिटी. If you people are scared, sure about it, no problem. So time is a scalar quantity. It is also not having any direction. इसको भी कोई direction नहीं होती है. And displacement, displacement बताइए. Last one, displacement. Displacement is also
a vector quantity, right? Now, how displacement is a vector quantity? मैं आपको बता दूं, लाइक लेट सपोज इफ यू आर ऑन अ बस स्टैंड, ओके, एंड यू आस्क मी, कैन यू प्लीज टेल मी कि मान लीजिए मुंबई जाने वाली बस कहाँ पे खड़ी है? तो मैं आपको कहता हूं कि मुंबई जाने वाली बस जो है वो यहां से 50 मीटर दूरी पे खड़ी है, ओके, पुणे, लेट अस सपोज पुणे, विशाल विशाल आई थिंक पुणे से, तो मान लीजिए कि हमें पुणे जाने वाली बस मैं आप मुझे पूछ रहे हो, राइट? तो मैं आपको बताता हूं कि जहां पे हम खड़े हैं वहां से 50 मीटर के डिस्टेंस पे पुणे जाने वाली बस खड़ी है. सो क्या आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि पुणे जाने वाली बस कौन सी है? लाइक देर आर फोर बसेस इन द फोर डायरेक्शन, वुड यू एग्जैक्टली नो कौन सी बस है? तो आई मस्ट टेल ऑल्सो द डायरेक्शन. वो वहां पे नॉर्थ साइड में जो बस है ना 50 मीटर्स पे, सो दैट इज दैट बस गोज टू पुणे, सो दैट यू विल अंडरस्टैंड एंड यू विल डू द डिस्प्लेसमेंट एग्जैक्टली एंड यू विल गो टू दैट बस, राइट? सो दिस इज हाउ डायरेक्शन प्लेज द इंपॉर्टेंट रोल. इवन इफ आई एम टेलिंग यू द डिस्टेंस, आई मस्ट टेल यू द डायरेक्शन एज वेल, राइट? सो दिस इज द डिस्प्लेसमेंट, लाइक अ जीपीएस, या गुड. So, speed is equals to total distance traveled divided by time required. So, this formula, I guess you are familiar with this formula. You have learned this formula before, right? Now, the distance traveled in one direction by an object in unit time is called its velocity. Here, unit time can be seconds, 1 minute, 1 hour, etc. If large units are used, 1 year can also be used as a unit of time. The time displacement, the displacement that occurs in unit time is called velocity. Now see, speed is equals to total distance by time. Velocity is equals to total displacement by time. Okay, so displacement is a vector quantity. Displacement के लिए हमें डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है, हमने अभी अभी चेक किया ना वो. तो अगर डिस्प्लेसमेंट के लिए डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है तो ऑब्वियसली वेलोसिटी के लिए भी डायरेक्शन की जरूरत पड़ेगी, बिकॉज वेलोसिटी डिपेंड्स ऑन डिस्प्लेसमेंट, इजंट इट? दैट्स व्हाई वेलोसिटी इज अगेन व्हाट इट इज, वेक्टर क्वांटिटी. ओके, दस, ओके, सो देयर इज वन मोर थिंग. इफ लार्ज यूनिट्स आर यूज्ड, 1 year can be used as unit of time. तो कहां पे use किया जाता है 1 year as unit of time? कहां पे use किया जाता है, मतलब आपको कोई आइडिया है? In history, 1 year, okay. लेकिन हम डिस्टेंस के लिए बात कर रहे हैं ना यहाँ पे. सी, ऐसा नहीं है कि मतलब मैं ऐसा नहीं कहना चाहता आपको कि आप मतलब 400 साल पुरानी बात. आई एम टॉकिंग अबाउट द डिस्टेंस एंड टाइम. आप में से कितने लोग एस्ट्रोनॉमी के सर के क्लासेस अटेंड करते हैं? हाउ मेनी ऑफ यू अटेंड द एस्ट्रोनॉमी क्लासेस? संतोष सर, लाइट ईयर कभी सुना है? लाइट ईयर का नाम कभी सुना है? 1 light year, 10 light year, 9 light years. So that is unit of distance. Light year is a unit of distance. यहाँ पे हम year use करते हैं, बराबर? हाँ, space में, yeah, to measure the distances between the stars in the space and us. ये distances के लिए हम ये ईयर का डिस्टेंस, ईयर का यूनिट हम यूज करते हैं, बराबर? चलो, लेट्स मूव फर्दर. द यूनिट्स ऑफ स्पीड एंड वेलोसिटी आर द सेम. इन द एसआई सिस्टम द यूनिट इज मीटर पर सेकेंड, व्हाइल इन द सीजीएस सिस्टम इट इज सेंटीमीटर पर सेकेंड. स्पीड इज रिलेटेड टू डिस्टेंस, व्हाइल वेलोसिटी इज रिलेटेड टू डिस्प्लेसमेंट. इफ द मोशन इज अलॉन्ग अ स्ट्रेट लाइन, द वैल्यूज ऑफ स्पीड
एंड वेलोसिटी आर द सेम, अदरवाइज दे कैन बी डिफरेंट. वेलोसिटी इज द डिस्प्लेसमेंट दैट ऑकर्स इन यूनिट टाइम. तो एक चीज हमें यहाँ पे इस कंप्लीट पैराग्राफ से याद रखने जैसी है, वो ये कि अगर मोशन स्ट्रेट लाइन में है, मोशन अगर स्ट्रेट लाइन में है तो वैल्यूज ऑफ स्पीड एंड वेलोसिटी आर सेम, बिकॉज डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट इज सेम ना, इजंट इट? डिस्टेंस भी सेम ही रहेगा और डिस्प्लेसमेंट भी सेम ही रहेगा. लेकिन अगर हम जिगजैग मैनर में जाते हैं, मान लीजिए सी नाउ लेट अस सपोज, देखिए मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं. ओके, तो हम इस पॉइंट से, लेट अस सपोज ए पॉइंट से बी पॉइंट में जा रहे हैं, राइट? सो इन दिस डायरेक्शन वी आर गोइंग इन स्ट्रेट लाइन. सो इतना ही डिस्टेंस रहेगा, वही डिस्प्लेसमेंट रहेगा, राइट? लेकिन अगर हम जिगजैग मैनर में जाना चाहेंगे, ओके, सो आप मुझे बताइए कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम रहेंगे यहां पे? नहीं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम नहीं रहेंगे, राइट? तो क्या ज्यादा रहेगा, डिस्प्लेसमेंट ज्यादा रहेगा या फिर डिस्टेंस ज्यादा रहेगा? व्हाट विल बी मोर? डिस्टेंस ज्यादा रहेगा, डिस्प्लेसमेंट कम रहेगा एज कंपेयर टू डिस्टेंस, राइट? सो व्हेन वी टॉक अबाउट मोशन इन स्ट्रेट लाइन, देन इन सच केसेस डिस्टेंस एज वेल एज डिस्प्लेसमेंट बोथ आर इक्वल और सेम, एंड सो इज द स्पीड एंड वेलोसिटी. तो फिर स्पीड और वेलोसिटी का भी जो डेफिनेशन है वो सेम ही रहेगा. कब? जब मोशन स्ट्रेट लाइन में है. ओके, नाउ इन द फर्स्ट एग्जाम्पल ऑन पेज वन, द स्ट्रेट लाइन distance between the houses of Sheetal and Sangeeta is 500 meters and that between Sangeeta's house and school is 1200 meters. Also, the straight line distance between Sheetal's house and school is 1300 meters. Suppose Sheetal takes 5 minutes to reach Sangeeta's house and then 24 minutes to reach school from there, then. Now see. पहले हमने ये एग्जाम्पल देखा है, राइट? इस पेज पे तो शीतल को ना उसके घर से संगीता के घर जाने के लिए 5 मिनट लग रहे हैं, एंड फ्रॉम संगीताज हाउस टू स्कूल 24 मिनट्स, आई गेस. हाउ मच? 24 मिनट्स, राइट? या 24 मिनट्स लग रहे हैं, राइट? तो देखिए शीतल स्पीड अलोंग पाथ ए, डिस्टेंस बाय टाइम, तो 500 मीटर डिवाइड बाय 5 मिनट्स, दैट इज 100 मीटर पर मिनट की स्पीड से शीतल अपने घर से संगीता के घर पहुंचती है. नाउ शीतल स्पीड अलोंग पाथ बी, मतलब संगीता के घर से स्कूल जाने की स्पीड तो कितनी होती है? 1200 मीटर बाय 24 मिनट्स, विच इज 50 मीटर पर मिनट. मतलब देखिए, जब शीतल खुद के घर से अकेले संगीता के घर के लिए जा रही थी, तब वो 100 मीटर पर मिनट से जा रही थी. लेकिन जब संगीता और शीतल दोनों अपने घर से स्कूल जा रहे हैं, तो 50 मीटर पर मिनट की स्पीड से वो स्कूल जा रहे हैं. मतलब दे मस्ट बी चैटिंग विथ ईच अदर एंड दैट्स व्हाई देयर स्पीड इज हाफ. मतलब गप्पा मारत जात असणार शाळेमध्ये, त्याच्यामुळे त्यांची स्पीड खूप इथे कमी झाली आहे, बरोबर? ओके, नाउ तो शीतल्स एवरेज स्पीड, ना तो आपला एवरेज, हम क्या बात करेंगे अभी एवरेज स्पीड के बारे में. व्हाट इज एवरेज स्पीड? एवरेज स्पीड मींस टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड डिवाइडेड बाय टोटल टाइम. सो व्हाट इज टोटल डिस्टेंस? दैट इज 1700 मीटर्स, राइट? 500 मीटर्स फ्रॉम शीतल्स हाउस टू संगीताज हाउस एंड 1200 मीटर्स फ्रॉम संगीताज हाउस टू स्कूल. सो दैट इक्वल्स टू 1700 मीटर्स एंड टोटल टाइम इज 29 मिनट्स. सो दैट विल बी एवरेज स्पीड. Sheetal's average speed. What is it? 58.6 meters per minute. Now, Sheetal's velocity. See, this was speed. Abhi ye kya thi? Ye speed thi. Abhi hum velocity nikalenge. Velocity is displacement by time. So, Sheetal ki displacement kitni hui hai? 1300 meter. Because that is the shortest or that is the minimum length or minimum distance between Sheetal's house and school. That is 1300 meters. And total time
रिक्वायर्ड इज 29 मिनट्स। अभी आप लोग बोलोगे कि सर वो तो मतलब ये बीच वाले रास्ते में से गई ही नहीं, ये यहां से थोड़ी ना गई है, तो 1300 मीटर्स हम क्यों ले रहे हैं? बिकॉज वी आर टेकिंग डिस्प्लेसमेंट हियर, नो मैटर फ्रॉम विच पाथ शी गोज टू द स्कूल, द डिस्प्लेसमेंट विल ऑलवेज बी 1300 मीटर्स ओनली, राइट? सो घर से स्कूल जाने के लिए कितना टाइम लगा? 29 मिनट्स लगा, लेकिन डिस्प्लेसमेंट तो 1300 मीटर्स ही हुआ है, बराबर? तो इसके लिए हम वेलोसिटी किस तरह से निकालेंगे? 1300 मीटर्स डिवाइडेड बाय 29 मिनट्स, विच इज इक्वल्स टू 44.83 मीटर्स पर मिनट। ओके, सो नाउ आई थिंक यू मस्ट बी कंफर्टेबल विद द कैलकुलेशंस ऑफ स्पीड, वेलोसिटी एंड एवरेज स्पीड, राइट? सबको अभी मतलब आसानी होगी ना ये निकालने के लिए, मैं अगर आपको वेलोसिटी निकालने को बोलूँ या फिर स्पीड निकालने को बोलूँ, कुछ अगर ऐसा कोई फॉर्मूला आपको कोई क्वेश्चन आता है तो यू विल बी एबल टू फाइंड आउट। ओके ओके गुड। नाउ इफेक्ट्स ऑफ स्पीड एंड डायरेक्शन ऑन वेलोसिटी, अभी स्पीड और डायरेक्शन का वेलोसिटी पे क्या इफेक्ट होता है ये हम देखते हैं। सचिन इज ट्रेवलिंग ऑन अ मोटर बाइक, एक्सप्लेन व्हाट विल हैपन इन द फॉलोइंग इवेंट्स ड्यूरिंग सचिन्स राइड। नाउ द फर्स्ट सिनेरियो इज व्हाट विल बी द इफेक्ट ऑन द वेलोसिटी ऑफ द मोटरसाइकिल इफ इट्स स्पीड इंक्रीजेस और डिक्रीजेस बट इट्स डायरेक्शन रिमेन्स अनचेंज्ड। मतलब हम सीधे स्ट्रेट लाइन में जा रहे हैं और हम सिर्फ स्पीड बढ़ा रहे हैं या फिर कम कर रहे हैं, तो वेलोसिटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा आप मुझे बताइए। वेलोसिटी विल आल्सो चेंज। ओके ठीक है विशाल, कोई दिक्कत नहीं, तुम्हें नेटवर्क इश्यू है ना, तो आई कैन अंडरस्टैंड। तो वेलोसिटी क्या है? वेलोसिटी कम ज्यादा होगी बिकॉज वी आर चेंजिंग द स्पीड ना, राइट? अभी स्ट्रेट लाइन में जा रहे हैं, हम डायरेक्शन चेंज नहीं कर रहे, राइट? तो इस कंडीशन में स्पीड और वेलोसिटी सेम ही रहती है, हमें पता है। तो अगर स्पीड चेंज हो रही है तो वेलोसिटी भी ऑब्वियसली चेंज होगी। नाउ इन केस ऑफ अ टर्निंग ऑन द रोड, व्हाट विल बी द वेलोसिटी एंड व्हाट विल बी द वेलोसिटी एंड स्पीड बी सेम। नाउ देखिए यहां पे एक टर्न है, देख रहे हो आप, बराबर? सो टाइम तो सेम ही रहेगा बट डिस्टेंस विल बी दिस, दिस विल बी द डिस्टेंस बट डिस्प्लेसमेंट विल बी दिस, आप समझ पा रहे हो ना? तो इस केस में आप मुझे बताइए कि स्पीड एंड वेलोसिटी विल बी सेम और नॉट, स्पीड एंड वेलोसिटी विल बी सेम और नॉट? नॉट। व्हाई? बिकॉज डिस्टेंस इज डिफरेंट एंड डिस्प्लेसमेंट इज डिफरेंट। देखिए ना, स्पीड तो सेम ही है, मतलब टाइम भी सेम ही लगेगा, लेकिन जब हम यहां से यहां जा रहे हैं तो हमने ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल किया है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट हमारा कम हुआ है एज कंपेयर टू द डिस्टेंस, दैट्स व्हाई स्पीड एंड वेलोसिटी विल बी डिफरेंट हियर। नाउ इफ ऑन अ टर्निंग सचिन चेंजेस द डायरेक्शन एज वेल एज द स्पीड ऑफ द मोटरसाइकिल, व्हाट विल बी द इफेक्ट ऑन इट्स वेलोसिटी? ऑब्वियसली वेलोसिटी विल अगेन चेंज, राइट? जब भी हम टर्न की बात करेंगे, डायरेक्शन चेंज करने की बात करेंगे, तो वेलोसिटी ऑब्वियसली चेंज होनी ही है, बराबर? सो व्हाट वी कैन कंक्लूड फ्रॉम दैट, इट इज वेरी क्लियर फ्रॉम द अबव दैट वेलोसिटी डिपेंड्स ऑन स्पीड एज वेल एज डायरेक्शन एंड दैट वेलोसिटी चेंजेस बाय चेंजिंग द स्पीड वाइल कीपिंग द डिस्टेंस सेम, डायरेक्शन सेम। देखिए वेलोसिटी कैसे कैसे चेंज होती है, अगर हम स्पीड चेंज करते हैं, डायरेक्शन डायरेक्शन सेम रखते हैं तो भी वेलोसिटी चेंज होती है। चेंजिंग द डायरेक्शन वाइल कीपिंग द स्पीड सेम, अभी स्पीड सेम रख रहे हैं हम लेकिन डायरेक्शन चेंज कर रहे हैं तब भी वेलोसिटी चेंज होगी। एंड वेन वी चेंज स्पीड एज वेल एज डायरेक्शन देन अगेन वेलोसिटी विल चेंज। मतलब स्पीड भी चेंज कर रहे हैं और डायरेक्शन भी चेंज कर रहे हैं तो वेलोसिटी भी चेंज होगी, वेलोसिटी विल ऑल्सो चेंज। ओके आई होप यू अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू, आई जस्ट नीड फीडबैक फ्रॉम यू वेदर यू आर अंडरस्टैंडिंग, ठीक है ना? मतलब हम ज्यादा फास्ट में जा रहे हैं, आई गेस एवरीवन एवरीवन इज अस, सब लोग हैं, विनीत विशाल कादम्बरी, ओके 3 लोगों का रिस्पांस आ गया है, बाकी वेदांत आयुष, ओके विशाल का भी आया, ठीक है चलिए। नो ऑलवेज रिमेंबर, सी आई डोंट नो वेदर फॉर द नेक्स्ट ईयर दिस पोर्शन इज रिमूव्ड फ्रॉम योर सिलेबस और नॉट, मतलब
हो सकता है कि आपके सिलेबस से कुछ पार्ट रिड्यूस कर दिया गया हो, बट जब भी हम क्लासेस लेंगे ना, वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग। ओके, तो इससे क्या होता है ना कि जितना आप ज्यादा नॉलेज लोगे उतना अच्छा है। मतलब ऐसा तो नहीं है ना कि हम थोड़ा सा 2 मिनट अगर ये चीज डिस्कस कर ले तो हमारा ये 2 मिनट वेस्ट हो गया। नहीं, इट इज इंक्रीजिंग आवर नॉलेज, इजंट इट? इवन दो यू विल नॉट बी स्टडिंग दैट, बट आई विल बी टीचिंग दैट। मतलब आप मतलब घर पर मत पढ़िए उसे, क्योंकि वो एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पर मैं पढ़ाऊंगा, क्योंकि हो सकता है कि उससे एक दो चीजें आपको अच्छी सीखने को मिले या फिर मुझे सीखने को मिले। राइट? या सो वी विल ट्राई टू कवर एवरीथिंग। ऑलवेज रिमेंबर, द फर्स्ट साइंटिस्ट टू मेजर स्पीड एज द डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम वॉज गैलीलियो। द फर्स्ट ऑफ साउंड इन ड्राई एयर इज दिस, द स्पीड ऑफ साउंड इन ड्राई एयर इज 343.2 मीटर्स पर सेकेंड, वाइल द स्पीड ऑफ लाइट इज अबाउट 3 × 10⁻⁸ मीटर पर सेकेंड। द स्पीड ऑफ रेवोल्यूशन ऑफ अर्थ अराउंड द सन इज अबाउट 29,770 मीटर्स पर सेकेंड। राइट? तो अभी हम, आप आपके घर पे बैठे हो, मैं यहाँ पे घर पे बैठा हूँ, राइट? लेकिन हम सब लोग इस स्पीड से अभी भी मोशन में हैं, इजंट इट? अर्थ इज मूविंग विद दैट स्पीड अराउंड सन, सो विथ अर्थ वी आर ऑल्सो मूविंग विद दैट स्पीड। बराबर? ये जस्ट इमेजिन द थिंग। या नाउ, यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म लीनियर मोशन। सो अभी यूनिफॉर्म मोशन एंड नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है वो देखते हैं। अमर, अकबर, एंथनी आर ट्रेवलिंग इन डिफरेंट कार्स विथ डिफरेंट वेलोसिटीज। द डिस्टेंसेज कवर्ड बाई देम ड्यूरिंग डिफरेंट टाइम इंटरवल्स आर गिवन इन द फॉलोइंग टेबल। देखिए, अभी अमर, अकबर, एंथनी, पहली बात तो ये कि ये कोई मूवी नहीं है। ओके, अमर अकबर एंथनी नाम की मूवी भी है, आई डोंट नो आप लोगों ने देखा है या फिर नहीं देखा है, एंड आई डोंट इनकरेज यू टू वॉच द मूवी। लेकिन अभी ये तीनों सफर कर रहे हैं, और तीनों अलग अलग तीन कार में सफर कर रहे हैं। पता नहीं अभी इस लॉकडाउन में वो कहाँ पे जा रहे हैं। ओके, जोक्स अपार्ट, सो अमर, अकबर, एंथनी, वो तीनों सफर कर रहे हैं, तीनों तीन अलग अलग कार में। एंड सी, यहाँ पे टाइम देखिए, 5, 5:30, 6, 6:30, 7, 7:30, 8, सो दीज आर टाइम इंटरवल्स। ओके, एंड दिस इज डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय ईच ऑफ देम। ओके, नाउ वी हैव टू आंसर फ्यू क्वेश्चंस बाय ऑब्जर्विंग दिस टेबल। सी, वॉट इज द टाइम इंटरवल बिटवीन नोटिंग्स ऑफ डिस्टेंसेस मेड बाय अमर, अकबर, एंथनी? वॉट इज टाइम इंटरवल? 30 मिनट्स टाइम इंटरवल, राइट? 5 to 5:30, 5:30 to 6, 6 to 6:30, 6:30 to 7, 7 to 7:30, isn't it? So 30 minutes time interval is there between the notings. Okay, 30 minutes. Good? चलो, तो सेकेंड क्वेश्चन इज, हु हैज कवर्ड इक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल टाइम इंटरवल्स। तो अभी आप लोग ऑब्जर्व कीजिए इस टेबल को और मुझे बताइए कि ऐसे कौन कौन है जिन्होंने कि इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल डिस्टेंसेस कवर किए हैं। अमर, अकबर और एंथनी, किसने इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल डिस्टेंसेस ट्रेवल किए हैं? कैन यू गेस? आपको कुछ मतलब समझ में आ रहा है? अमर एंड अकबर। ओके, सो द अमर, अकबर, अमर, अकबर, ठीक है, चलो तो हम वेरीफाई कर लेते हैं। सी, यहां पे टाइम इंटरवल क्या है? देखिए, टाइम इंटरवल कितनी है यहाँ पे? 30 मिनट्स की है। कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है? 20 किलोमीटर्स का। यहाँ पे टाइम इंटरवल कितनी है? 30 मिनट्स की। कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है? 20 किलोमीटर्स का। 40 माइनस 20, 20, 40 माइनस 60, 20, 60 माइनस 80, सॉरी, 80 माइनस 60, 20,
हंड्रेड माइनस 80 दैट इज 20, 120 माइनस 100 दैट इज 20, मतलब अमर जिन्होंने जिन्होंने बताया वो तो सही है। नाउ लेट्स ट्राई अबाउट अकबर, कितना है डिफरेंस 18, 36 माइनस 18 अगेन 18, 42 माइनस 36 कितना हुआ 6, 70 माइनस 42 कितना हुआ 28, 95 माइनस 70 25, अकबर सही है या फिर गलत है आप लोग बताइए मुझे। जो आंसर आपने बताया अकबर रॉन्ग, अकबर ने इक्वल टाइम पीरियड में इक्वल डिस्टेंसेस कवर नहीं किए हैं। नाउ लेट्स चेक अबाउट एंथनी, 14 माइनस 0 इज 14, 28 माइनस 14 इज 14, 42 माइनस 28 इज 14, 56 माइनस 14 इज 14, 70 माइनस 56 14, 84 माइनस 70 14। सो एंथनी ने एंड अमर ने, इन दोनों ने इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंसेस ट्रैवल किए हैं। एंथनी एंड अमर, नॉट अकबर। डिड यू अंडरस्टैंड? सब लोगों को समझ में आया? या गुड, लेट्स मूव फर्दर। नाउ आर ऑल द डिस्टेंसेस कवर्ड बाय अकबर इन द फिक्स टाइम इंटरवल्स आर सेम? सो दे आर आस्किंग अबाउट अकबर, so what will be the answer, yes or no? No, obviously not. See, यहां पे डिस्टेंस हमें डिफरेंस दिख रहा है ना, 18, 18, 6, 28, 25, 25, बराबर? No, no is the correct answer. Very good. Considering the distances covered by Amar, Akbar, and Anthony in the fixed time intervals, what can you say about their space? If an object covers equal distance in equal time intervals, इट इज सेड टू बी मूविंग विथ यूनिफॉर्म स्पीड। ओके, तो जब हम इनकी बात करते हैं ना, अमर की या फिर एंथनी की, दे आर मूविंग विथ यूनिफॉर्म स्पीड। यूनिफॉर्म स्पीड मतलब क्या? कि इक्वल टाइम इंटरवल में इक्वल डिस्टेंसेस वो ट्रेवल कर रहे हैं। हर आधे घंटे में अमर जो है वो 20 किलोमीटर पार कर रहा है और एंथनी जो है वो 14 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है ना? तो ऐसे ऐसे मोशन को हम क्या कहेंगे, या फिर ऐसे इसको क्या क्या कहेंगे हम? यूनिफॉर्म स्पीड कहेंगे। नाउ व्हाट विल बी नॉन यूनिफॉर्म स्पीड? इफ एन ऑब्जेक्ट कवर्स अनइक्वल डिस्टेंसेस इन इक्वल टाइम इंटरवल्स, इट इज सेड टू बी मूविंग विद अ नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। फॉर एग्जांपल, द मोशन ऑफ अ व्हीकल बीइंग ड्रिवन थ्रू हैवी ट्रैफिक। अभी अगर जब हम ट्रैफिक में से किसी व्हीकल को निकालने की कोशिश करते हैं ना, तो आप मुझे बताइए कि क्या उसका जो मोशन रहता है वो यूनिफॉर्म रहता है या फिर उसकी स्पीड जो रहती है वो यूनिफॉर्म रहती है? नहीं रह सकती ना। अगर यूनिफॉर्म स्पीड रहेगी तो क्या होगा? एक्सीडेंट हो जाएगा, बराबर ना? एक तो जो पीछे वाला है वो हमें मतलब धड़क मार देगा पीछे से, या फिर हम किसी को धड़क मार देंगे अगर हम यूनिफॉर्म स्पीड रखे तो। राइट, सो व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू चेंज द स्पीड अकॉर्डिंगली। मतलब अगर ज्यादा सिग्नल लगता है तो वी विल डिक्रीज द स्पीड और वी विल इंक्रीज द स्पीड इफ द स्पेस इज देयर टू गो। राइट, तो आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट इज यूनिफॉर्म स्पीड एंड नॉट नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। यूनिफॉर्म मीन्स इक्वल, यूनिफॉर्म मीन्स नॉट नॉट द यूनिफॉर्म यू वियर एंड गो टू द स्कूल, तो वो यूनिफॉर्म अलग है, स्कूल यूनिफॉर्म अलग है। ओके, यूनिफॉर्म मीन्स इक्वल और स्मूथ, लाइक इट इज नॉट चेंजिंग। समझ रहे हो ना मिसाल? यूनिफॉर्म मीन्स वॉट? कि इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंसेस पार करना, दैट इज यूनिफॉर्म। नाउ एक्सेलरेशन, सो देर आर 6 मिनट्स लेफ्ट एंड एक्सेलरेशन इज वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। ओके, सो एक्सेलरेशन जो है वो हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, एक्सेलरेशन के बारे में हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। सो तब तक आपके लिए होमवर्क क्या रहेगा कि आपको अभी साइंस के लिए तो कुछ होमवर्क मैं दूंगा नहीं फॉर द फर्स्ट लेक्चर, नो इश्यूज, लेकिन आपको जो जहां तक हमने पढ़ा है वो एक दो बार रीड करना है। ओके, सो व्हेन वी विल कम इनटू द नेक्स्ट लेक्चर, आई विल बी आस्किंग यू फॉर क्वेश्चंस एंड यू हैव टू, यू पीपल हैव टू आंसर देम। ठीक है,
तो एक दो बार जो हमने पढ़ा है वो फिर से पढ़ लीजिए। नाउ यू हैव लॉट्स ऑफ टाइम, अभी आपके पास बहुत सारा टाइम है, राइट? तो अगर आप जो होमवर्क मैं दे रहा हूं या फिर आपके स्कूल से अगर आपके क्लासेस शुरू है तो वहां से मिल रहे हैं तो कीजिए। सी इफ यू शो द कंसिस्टेंसी तो आपको मार्क्स अच्छे आएंगे इन द 9th एंड 10th, ठीक है? तो इट इज वेरी गुड अपॉर्चुनिटी फॉर यू, मतलब आपके पास टाइम बहुत ही ज्यादा है, तो प्लीज यूटिलाइज द टाइम, ठीक है? आपको टाइम को अच्छे से यूज कीजिए, आपके रिजल्ट जो है वो ऑटोमेटिकली अच्छे बन जाएंगे, ठीक है? सो जस्ट व्हाट होमवर्क इज, यू हैव टू रिवाइज द चैप्टर, आपको रीड करना है, जहां तक हमने सीखा है वो भी रीड करना है, और जो हम सीखने वाले हैं एक्सेलरेशन उसको भी 2 बार पढ़ लीजिए, ठीक है? 2-3 बार उसको भी पढ़ लीजिए, कि और कोई डाउट्स वगैरह रहेगा तो आपको डाउट्स लिख लेना है नोटबुक में, जब भी आप पढ़ाई करते हो ना तो वहीं, या फिर बुक पे ही आप पेंसिल से लिख सकते हो, तो व्हेन वी कम इनटू द क्लास यू कैन आस्क मी दैट डाउट, ठीक है? एंड सी आई होप कि जो आगे से जो हमारे लेक्चर होंगे ना वो इंटरेक्टिव होने चाहिए, लाइक यू पीपल ऑल्सो स्टार्ट योर माइक, स्टार्ट टर्निंग ऑन योर माइक, आप आपका माइक ऑन करना शुरू कर दो, बोलने की कोशिश करो, गलत होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, बट यू हैव टू ट्राई एंड स्पीक, ठीक है? इससे क्या होता है कि आपका जो मतलब कॉन्फिडेंस है ना वो भी थोड़ा सा बढ़ता है जब आप बात करते हो, लाइक ऑन ऑन सच मीटिंग्स और क्लासेस, ठीक है? तो आपको बात करना है, सबको चांस मिलेगा, सबको मौका मिलेगा, मैं मेरे क्लास में तो एटलीस्ट आप सब लोगों को बोलने के लिए चांस दूंगा माइक ऑन करके, सो बी प्रिपेयर फॉर दैट, ठीक है? सो इट इज अप टू यू। नाउ आई गेस 3 मिनट्स आर लेफ्ट। या मैथ्स होमवर्क इज राइट क्वेश्चन 3, ठीक है? प्रैक्टिस सेट 1.1 कंप्लीट कर लीजिए, कंप्लीट, नॉट क्वेश्चन 3, पूरा प्रैक्टिस सेट आप नोटबुक में लिख लीजिए, ठीक है? तो मैं उसे चेक करूंगा, मैं आपको एक तो क्लासरूम पे पोस्ट कर दूंगा या फिर व्हाट्सएप पे पोस्ट करूंगा, ठीक है? चलिए, सो या बाय बाय स्टूडेंट्स फॉर टुडे, विल सी यू इन द नेक्स्ट क्लास, बाय। या बाय बाय एवरीवन, यू कैन लीव द क्लास, एवरीवन कैन लीव द क्लास। या ठीक है, चलो विशाल विनय।